100 रुपीज़ स्टॉल है फॉर एवरी डे। बहुत बढ़िया सा एक प्रोग्राम बनाया गया है शहर सेहत के लिए बहुत बढ़िया है। और ऐसी सूरज की चाय बनाई गई है कितनी पिस्ता एंड वाटर, तो आपको ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। मिठास हल्की सी आएगी, वो मिठास है मिट्टी की वजह से। So why have you put all this here? नो आई जस्ट पुट फॉर कि साथ में कैसे, बिकॉज आई वांट टू से समथिंग ना कि कुछ तो लोग एक हेल्थ की बात पूछते फिर दूसरा